क्या बात है भाई, बड़े परेशान लग रहे हो, क्या हुआ है? अरे यार, एसी और फ्रिज की रिपेयरिंग करवानी है। कब से मैकेनिक के चक्कर लगा रहा हूँ, लेकिन यार ये घुमाते बहुत हैं। इसीलिए तो कहता हूँ, लोकल के मैकेनिक की बजाय सर्टिफाइड कंपनी से जेन्युइन सर्विस लो। इसीलिए आप एसके टेक्नोलॉजी से कांटेक्ट करो। यहाँ पर आपको जैसे एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, कमर्शियल फ्रीजर, ओवन, सीसीटीवी कैमरा, मोबाइल आदि जैसी दैनिक जरूरतों की सभी चीजों की सर्विस मिलेगी। और ये सभी इलेक्ट्रॉनिक आइटम भी सेल करते हैं। आपको यहाँ से पूरे हैदराबाद, तेलंगाना में सर्विस तुरंत मिल जाएगी और सर्विस चार्ज भी बहुत कम होगा। और ये आपको घर आकर सर्विस देते हैं। अरे वाह, क्या बात है! इनका नंबर है क्या? स्क्रीन पे दिए नंबर पर कॉल करो या एड्रेस पर विजिट करो।